સુરતમાં પાનના ગલ્લાની આડમાં હાઇબ્રિડ ગાંજાના વેચાણનો પરદફાશ પુત્રને વિદેશ અભ્યાસ માટે મોકલવા પિતા કરતો હતો નિશાનો વેફલો પુત્રને વિદેશ અભ્યાસ માટે મોકલવા પિતા ગાંજાનો વિક્રેતા બન્યાનો ખુલાસો गोल्डन जोन पन्नागल्लाऊ पर पुलिस नो दरोडो पन्नागल्लाऊ पर આવતા ગ્રાહકોને ગાંજાનું કરાતું હતું વેચાણ પन्नागल्लाના માલિક જીતુ ધામેલિયાની ધરપકડ 67000 ની કિંમતનો 23 ગ્રામ હાઇબ્રિડ ગાંજો જપ્ત પन्नागल्लाમાંથી 35000 ની રોકડ રકમ પણ જપ્ત કરાઈ આરોપી પાસેથી 1.19 લાખ ની કિંમતનો મુદ્દામાલ જપ્ત થયો ગલ્લાઉ પર આવતા ધ્રોપ પટેલ પાસેથી ગાંજો ખરીદ્યાની કબૂલાત ફરાર ધ્રોપ પટેલ ની ચોક બજાર પોલીસે શરુ કરી તપાસ इसी प्रोजेक्ट के अंतर्गत चौक बाज़ार पुलिस स्टेशन में 11 नवंबर के दिन जब वहाँ की सर्वेलेंस टीम चेकिंग कर रही थी तो सिंगनपुर रोड पे जगजीवन प्लॉट के पास एक गोल्ड जोन नाम की दुकान है जहाँ पे चेकिंग करने पे उनको वहाँ से 23 ग्राम जो हाइब्रिड गांजा है वह मिला जिसकी कीमत लगभग सिक्सटी नाइन की होती है वहाँ के जो जो दुकान के ओनर हैं उनको वहाँ पर पकड़ा डिटेन करके उनको पता लगा कि उनका नाम जीतू भाई नागजी भाई धामेलिया है जिनकी उम्र बावन साल है और वो सिंगनपुर रोड पे रहते हैं फिलहाल जिनका मूल वतन भावनगर है जब हमने और तपास की कि इनके पास ये गांजा कहाँ से आया तो हमें पता लगा कि इन्होंने जिससे गांजा लिया है वह एक ध्रुव पटेल नाम का आदमी है जो फिलहाल सिंगनपुर डाबोली गांव का रहने वाला है हमने उसको भी अरेस्ट कर लिया है और उससे जब पूछताछ की तो हमें यह पता लगा कि उसने भी आगे एक जय सतीश भाई मवानी नाम के लड़के से ये गांजा लिया है फिलहाल ये जो तीनों आरोपी हैं इनको अरेस्ट कर लिया गया है और इनके ऊपर जो एन एक्ट है उसके सेक्शन एट सी बी और ट्वेंटी सेक्शन हमने एफ दर्ज की है और फिलहाल आगे की तपास जारी है